तो दोस्तों मैं हूं रमेश बकोत्रा, आप देख रहे हैं आरबी लॉग्स यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज इस वीडियो में हम आपको दिखाने वाले हैं HOM ब्रांड का मिनी फैन है, इसका अनबॉक्सिंग। तो ये एक सीलिंग फैन है, तो आप ऊपर लगा सकते हैं, कम जगह है आपके पास, तो एकदम बढ़िया प्रोडक्ट है ये। और आप अकेले बैठे बैठे इसकी हवा ले सकते हैं। बाकी आपको ज़्यादा हवा चाहिए तो ये प्रोडक्ट आपके लिए नहीं है। आपको ओनली फॉर आपके पास जगह कम है और आपको बैठे बैठे ही ऊपर से थोड़ी थोड़ी हवा चाहिए तो ये प्रोडक्ट आपके लिए बेस्ट है। और इस प्रोडक्ट की प्राइस है, मुझे पड़ा ये 399 रुपये यानी 400 रुपये में। तो ये प्रोडक्ट एकदम बढ़िया है, तो ऐसा लगा कि इसका एक वीडियो आपके साथ शेयर कर लेते हैं। तो आइए इसका अनबॉक्सिंग वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो हम इसका अनबॉक्सिंग स्टार्ट करते हैं। तो ये रहा इस प्रोडक्ट का बॉक्स और यहाँ पर HOM का लोगो रहा। और दूसरी बात करें तो यहाँ पर 360 डिग्री सर्कुलेशन सप्लाई। और यहाँ पर इस प्रोडक्ट के स्पेसिफिकेशन है। पहला है वो मॉडल नंबर है FC0160 और यहाँ पर इसका वेट है 0.8 kg यानी 1 kg भी से भी कम है। और दूसरी बात करें तो यहाँ पर इस प्रोडक्ट की MRP है, तो 399 रुपये इस प्रोडक्ट की MRP है। तो दोस्तों 399 रुपये में एकदम बढ़िया शानदार प्रोडक्ट है ये। और अभी हम इस प्रोडक्ट का अनबॉक्सिंग स्टार्ट करते हैं दोस्तों। तो ये बॉक्स ओपन हो गया है और ये रही ब्लेड है। दोस्तों इस प्रोडक्ट में 6 ब्लेड है। और ये रहा हमारा मेन प्रोडक्ट। तो बॉक्स को अभी हम साइड में रख देते हैं। तो ये रहा मेन प्रोडक्ट। और दोस्तों इसकी क्वालिटी एकदम बढ़िया है। इसमें जो प्लास्टिक यूज़ किया है कंपनी ने वो एकदम बढ़िया प्लास्टिक है। इसकी क्वालिटी बहुत बढ़िया है और एकदम कंफर्टेबल है, बहुत ज़्यादा वेट भी नहीं है। और इसको इंस्टॉल करना भी एकदम आसान है। ये रही इसकी स्विच। तो दोस्तों यहाँ से आप इस फैन को ऑन ऑफ कर सकते हैं। और ये रही पिन, ये पिन डायरेक्ट आप प्लग में डाल सकते हैं। तो एकदम बढ़िया। और अभी हम इसकी ब्लेड इंस्टॉल करते हैं। तो ये एकदम आसान है, एकदम आसानी से सब कुछ हो जाता है। इसमें कुछ कारीगर की ज़रूरत नहीं पड़ती है, बस यहाँ से ये फिट हो जाता है। तो एकदम आसानी से सब कुछ हो जाता है इस प्रोडक्ट में। तो दोस्तों अभी इस वीडियो को थोड़ा फॉरवर्ड कर देते हैं हम, ताकि ज़्यादा टाइम आपका ना बिगड़े। तो दोस्तों ये कंप्लीट हो गया। तो इसमें 6 ब्लेड लग गई और आप 3 ब्लेड भी रख सकते हैं इसमें। तो ये इंस्टॉलेशन और फिटिंग एकदम आसान है। और यहाँ से आप हुक में लगा सकते हैं, किसी भी तरह का हुक इसमें हो सकता है। और ज़्यादा हेवी हुक की ज़रूरत नहीं रहती है क्योंकि इसका अभी स्टार्ट हो गया है दोस्तों। और दोस्तों एक बात, इससे डरने की भी ज़रूरत नहीं। पंख को आप पकड़ लेते हैं तो ऑफ हो जाता है, तो ये लगने की कुछ डरने की ज़रूरत ही नहीं। तो दोस्तों हम अभी इस फ़ैन का आवाज़ टेस्ट कर लेते हैं कि ये फ़ैन आवाज़ कितना करता है। तो हम अभी कैमरे को पास ले जाते हैं। तो ये फ़ैन एकदम साइलेंट है, ओनली फॉर हवा का ही आवाज़ आ रहा है, बाकी फ़ैन में से कुछ आवाज़ नहीं आ रहा है। तो एकदम साइलेंट प्रोडक्ट है। तो दोस्तों ये था HOM ब्रांड के मिनी फैन का अनबॉक्सिंग। दोस्तों ये प्रोडक्ट मुझे तो एकदम बढ़िया लगा। और आपको ये प्रोडक्ट लेना हो तो पुजारा मोबाइल में से ही मिल सकता है। पुजारा मोबाइल राजकोट में है, केसोद, जूनागढ़, मोरबी, कई सारे सिटी में है, तो वहाँ से आप ले सकते हैं। और दोस्तों इस प्रोडक्ट की प्राइस है 400 रुपये। तो 400, एक बात मैं इंपॉर्टेंट बताना चाहता हूँ कि इस प्रोडक्ट में वारंटी नहीं मिलती है। तो और वारंटी ब्रांड देती तो इसके डबल पैसे ले लेती, अभी ब्रांड तो इसका 400 रुपये ले लेती है। तो दोस्तों इस वीडियो को अभी यहाँ पर एंड करते हैं। ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक शेयर करना ना भूले, आरबी लोग चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और हमारे मेन चैनल रमेश बकोत्रा को भी सब्सक्राइब करना ना भूले।